हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूं हमारे चैनल हेल्थ इज वेल्थ पर। दोस्तों, अपनी इस वीडियो के जरिए आज मैं आपको बताने वाली हूं अजवाइन के कुछ फायदों के बारे में। अजवाइन देखने में बिल्कुल जीरे की तरह ही होती है, लेकिन आकार में उससे काफी ज्यादा छोटी होती है।